हेलो दोस्तों, यह एक ऑटोमेटिक कार वॉशिंग स्टेशन है। इससे कार वॉश करना बहुत आसान है। इसके लिए केवल गाड़ी को इस वॉश स्टेशन पर खड़ी करनी है और मशीन को ऑन करने पर वह कार को वॉश करना स्टार्ट कर देती है। इस पर लगे स्प्रे जेट से कार अच्छी तरह साफ हो जाएगी।